यार अंदर जाने का बड़ा दिल कर रहा है, क्या करें, जाए अंदर। शुगल तो बहुत है लेकिन यार दुरुस्त बहुत है। यार तू तो मेरा यार है। ओ ये बंधन का यार फाइनली वापस पहुंच गए अपने होटल पे। ये गाड़ी थी हमारी और वो बंदा था कहाँ गया, वो पीछे वो जो शीशे में खड़ा है। सही उड़ा के आया है, चला के नहीं आया, उड़ा के आया है सही। यार अभी थोड़ा चलते हैं रूम में, थोड़ा रेस्ट करते हैं, कपड़े वगैरह चेंज करते हैं। पीछे से पूरा गीला हुआ हूँ मैं, तुम भी गीले हो? मैं सारा का सारा गीला हूँ क्योंकि उधर वो जो ग्लेशियर स्लाइड हमने किया है, हाँ ना, वो जो स्लाइड्स हमने किए हैं उससे सारा पीछे सब हम सब गीले हुए हैं। यार अभी आ गए थे, रेस्ट वगैरह कर लिया, कपड़े भी चेंज कर लिए। शान हसन जो है वो हैंड फ्री लगा के सोया हुआ है। वो इतना थका हुआ था कि उसके सर पे दर्द था, वो बस हैंड फ्री लगा के उसने कहा थोड़ा रेस्ट कर, तो सोता नहीं हूँ। जैसे हैंड फ्री लगाई 5 मिनट बाद हैंड फ्री कानों में अभी भी है, वो सो गया है वो। अभी यार बाहर निकलने का कोई इरादा है, देखते हैं यार, अगर बाहर निकले तो देखते हैं कहाँ जाते हैं, वरना कलाम के बाजार में घूमते फिरेंगे, ऐसे ही लोग फ्री करेंगे। 6.5 hours later. यार वापस बाजार से आ गए हैं, थक गए यार बहुत, ऊपर चढ़ाई पर हम चढ़े थे ऐसे। वापस आ गए हैं, उमर ने भी कुछ चीज़ें ली हैं। आई गॉट समथिंग फॉर माई सिस्टर्स टू। तो यार इसको रखते हैं, फिर नीचे चलते हैं। कह रहे हैं खाना लगा रहे हैं वो लोग। खैर भी तो यार बहुत जल्दी है, बाहर भी रोशनी है, पर इसको रखते हैं, नीचे चलते हैं। क्या सीन है नीचे यार? अभी इंतज़ार कर रहे हैं खाने का, पीछे बूफे वगैरह लगा हुआ है, उसका इंतज़ार कर रहे हैं। जैसे वो खाने लगेगा जाएंगे। इस सफ़ीर की तबीयत ख़राब है, खराब थी अभी, हाँ गला बैठा हुआ है अभी भी। उनको पता चल गया होगा मेरा गला। इसने जितनी चीखें मारी, जितना हंसा है, हंस की चीखा है ये। मैं चीखें नहीं मारी, यकीन मैंने, मेरा हंसने से गला खराब हुआ है मेरा। सबसे ज़्यादा ठंड मुझे लगती है, और इस ठंड में मैं सिर्फ एक जैकेट, एक शर्ट, और ये सही नीचे कपड़े, और फिर ऊपर वो। मैंने कल की थी ना, कल मैंने कुछ भी नहीं, मतलब टोपी वोपी कुछ भी नहीं किया था, सर में तो सब दर्द था, लेकिन फिर भी 3-4 बजे तक मस्तियाँ करते रहे हैं सारे, और हंस के सारों का दिमाग खराब हुआ है। The next day. तो इट्स डे 3 और आज हम जाएंगे। और ये आपका भाई रेडी हो गया है पूरा, लॉन्ग कोट पहन के। अभी वली सामान पैक कर रहे हैं वहाँ पे, मेरा बैग ये रहा, सब कुछ रेडी है। शान चला गया अपना बैग गाड़ी में रखने, बस मैं इसका इंतज़ार कर रहा हूँ कि जब ये इसका बैग तैयार होगा तो दोनों लेकर साथ में जाएंगे। अभी हाँ ब्रो, how was your trip? It was very good and I really enjoyed that. How was your trip? Alhamdulillah, good. How was your trip? Zabardast. Hey, how was your trip? Yeah, it was good, as I expected. Maz, how was your trip? Fine. Fine. बस अभी जा रहे हैं वापस, सब रेडी हैं, सर लोग वहाँ पे हैं, वो पता नहीं कुछ बातें कर रहे हैं। बस हमने सामान वगैरह ऊपर रख दिया है, ये बस सब वापस बस में चढ़ रहे हैं। Let's appreciate this beauty one last time. बस ज़्यादा हो गया, अब वापस चलते हैं। यार वापस आ गए वही जगह पे जहाँ से हम स्वाद गए थे, वही पेट्रोल स्टेशन है। वो रहा कैफ़े, कहाँ गया वो रहा कैफ़े, वहाँ पे हमने चाय पी थी। यार ये 2 बिस्किट उठा लिए मैंने, एक ईसा लोगों के लिए, एक अपने लिए उठा लिया। कहाँ गए? गलत बस में घुस गया था, हमारी बस वो रही, वो पीछे जो है वो किसी और की है। जू चलो चलते हैं, वहाँ पे लंच के सब इंतज़ार कर रहे हैं। 1 minute 37 seconds later. यार फाइनली हम पहुँच गए हैं हुजर रेस्टोरेंट, और यहाँ का यार क्या ज़बरदस्त व्यू है यार। यार थोड़ा फ्रेश होते हैं, लंच वगैरह करते हैं, फिर वापस जाएंगे पेशावर सीधा। क्या सिचुएशन है ब्रो? थका हूँ यार, भूख भी लगी है, वैसे अभी आ गए ना, घर भी याद आना शुरू हो गया। ये अब सब्र करो, जब घर जाओगे फिर ये जगह याद आएगी तुम्हें। हाँ, कलाम अभी याद आ रहा है। ये सब्र करो, अब तुम्हारा सिस्टम तो खैर अभी 50-50 है, फिर आखिर में 100% हो जाएगा। खैर यहाँ पे अभी लंच करेंगे, ये भी भूख है, हमें भी भूख लगी है बहुत।
थोड़ा लंच करते हैं, रेस्ट करते हैं थोड़ा। फाइनली यार खाना वगैरह खा लिया, कब से भूख लगी हुई थी, सब भूखे बैठे हुए थे। खाना वगैरह खा लिया, बस अब थोड़े यहाँ पे माहौल इंजॉय करते हैं, पिक्चर्स वगैरह खींचते हैं थोड़े, फिर सीधा जाएंगे पेशावर। लेकिन कुछ लोग यार लेट आ रहे हैं, हमारा ड्राइवर बहुत तेज़ है, वो बहुत तेज़ लाया हमें यहाँ पे, तो बस यहाँ पे थोड़ा रिफ़्रेशमेंट करते हैं और लोग आएंगे, वो खाना खा के फिर हम सीधा निकलेंगे। क्या सीन है? हम जा रहे हैं यार गाछ में, थोड़े लेट जाएंगे, अभी खाना वाना खा लिया है और पेट भर गया है यार, थोड़ा रेस्ट करते हैं खाना खा के। यार बदन बहुत भारी भारी सा हो रहा है, ये पहले से लेटा हुआ है यहाँ पे, हालत ख़राब है इसकी, हालत ख़राब है इसकी। हाँ ये बॉन्ड यार, ऐसा प्यार होना, ये बॉन्ड कोई नहीं तोड़ सकता। ये देखो साथ दोनों बॉन्ड। एक मिनट खा A few inches later. यार खाना वगैरह खा लिया, अब थोड़ा अपने सर से पूछते हैं उनको ये ट्रिप कैसे लगा और कैसे लग रहा है उनको। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर ट्रिप कैसा जा रहा है आपका? ट्रिप कैसा जा रहा है? ट्रिप तो ख़त्म होने वाला है, बात तो ये है। और ट्रिप अभी तक जो हमने जिस तरीके से आप लोगों के लीग ने जिस तरीके से एंजॉय किया है एज़ कम्पेयर टू प्रीवियस ट्रिप, बहुत ज़बरदस्त, बहुत जो है बच्चों ने एंजॉय किया। और अगर मुझसे पूछो कल का दिन हमने कल का दिन बहुत इंजॉय किया, और सर ये सब आपकी वजह से हुआ, तो थैंक यू सो मच। इंशाल्लाह नेक्स्ट भी जब मौका मिलेगा इंशाल्लाह सर, थैंक यू। यहाँ पे ये सब आप खड़े हैं, ये पिक्चर्स वगैरह खींच रहे हैं। ये फारूक जो मुझे ठीक नहीं लग रहा है आज, इसका पोजीशन जो है थोड़ा सा सर पता नहीं, ड्रेसिंग वगैरह भी थोड़ा सा जो है चेंज की, क्योंकि फारूक को हमने कल जिस तरह नहीं देखा। सर ये होता है, तो क्लास में बंदा एक जैसा होता है, फिर बाहर बिल्कुल बंदा चेंज हो जाता है। बस यार यहाँ पे पिक्चर्स वगैरह भी खींच रहे हैं, थोड़ा रिलैक्स कर रहे हैं, सर भी थोड़ा रिलैक्स हो जाए, फिर जाएंगे सीधा। देखते हैं यार, और बंदे भी हैं, वो पिक्चर वगैरह खींच रहे हैं, थोड़ा रिलैक्स हो रहे हैं, चाय वगैरह यहाँ पे लोग पी रहे हैं। It was at this moment that he knew he f***ed up. हाँ तो जानीज़, अब हम एक लेजेंडरी जगह पे आए हुए हैं, यू गेस्ट इट राइट, रशकै इंटरचेंज, रशकै क़यामतवाम। हम यहाँ पे अभी आए हुए हैं और बस यहाँ पे थोड़ा रेस्ट करते हैं, नमाज़ वगैरह पढ़ लें, थोड़ा रिफ़्रेश हो जाएं, फिर बस सीधा बस पेशावर, यहाँ से ज़्यादा दूर नहीं है, बस तकरीबन आधे घंटे का रास्ता है, आधे घंटे का 5 मिनट्स का रास्ता है, बस यहाँ से फिर सीधा पेशावर जाएंगे और बस फिर रेस्ट। हाँ जी, क्या हाल है? बस ये पानी दोस्तों के लिए लेकर आई है, और ईसा ने उल्टी कर दी है। ईसा ने उल्टी कर ली। सुरेश का पेट खराब है, इधर आइए मैं आपको दिखाता हूँ। One eternity later. यार अल्हम्दुलिल्लाह पहुँच गए अभी पेशावर, बस ये सामान उतर रहा है अभी, ये सब खड़े अपने अपने सामान के लिए। माज आपको मिल गया अपना सामान? इंतजार में इंतजार में। अच्छा, ये सब हमजा भी खड़ा है, सब खड़े हैं यहाँ पे, वलीद चला गया, उमर भी चला गया, सोएब यहाँ पे। बस जैसे सामान उतरेगा सीधा जाएंगे घर, मैं और सफीर साथ जाएंगे। सामान मिल गया कि नहीं? सामने पड़ा है, इसका सामने पड़ा हुआ है, बस जैसे सामान उतरेगा सीधा जाएंगे घर। सामान मिल गया हमें, इसको भी मिल गया, बैग मिल गया, चलो चलते हैं अभी। 1 minute 37 seconds later. घर पहुँच गए, बस थोड़ी देर में पैदल जा रहा हूँ वहाँ पे, बस थोड़ी देर में घर पहुँच जाएंगे। बस अगर यार आई कांट स्पीक यार अगर आपको आज का व्लॉग अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करना, सब्सक्राइब करना ना भूलना,
आपसे मिलेंगे अगली वीडियो में। في قلبك رحمة للناس يا من ألفت قلوبا بالإسلام يا حبيبي يا شافي